बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक है। इस वीडियो में हम बात करेंगे मिथ्स एंड मिसकंसेप्शंस ऑफ बीइंग अ कैबिन क्रू। सो फर्स्ट मिसकंसेप्शन इज पैसेंजर्स अब्यूज कैबिन क्रू. This is not a true thing. We have certain rules and regulations of DGCA. DGCA का full form है Directorate General of Civil Aviation. Passengers might go to jail if they do molestation against a cabin crew. Second misconception is, do they get into bad habits such as partying, smoking, drinking? तो मुझे एक बात बताओ, जिसको पार्टी स्मोक ड्रिंक करना है वो घर बैठे छुप छुप के भी कर सकता है। जरूरी नहीं कि कैबिन क्रू बनने के बाद ही उसको ये सब चीजें करने को मिले। थर्ड मिसकंसेप्शन इज दे हैव अ लॉट ऑफ रिलेशनशिप्स। तो मुझे एक बात बताओ, दूसरे प्रोफेशन में कलीग्स के रिलेशनशिप्स होते हैं या नहीं? जो इस वीडियो के उस पार है वो भी रिलेशनशिप्स में होंगे। एक रिलेशनशिप में नहीं, 2-3 रिलेशनशिप्स में होंगे एट अ टाइम। तो किसी भी प्रोफेशन को टैग लगाना बहुत ही बुरी बात है। जरूरी नहीं सारे कैबिन क्रू के रिलेशनशिप्स हो। फोर्थ मिसकंसेप्शन इज कैबिन क्रू को डे ऑफ नहीं मिलते। तो मुझे एक बात बताओ, डे ऑफ नहीं मिलते तो क्या कैबिन क्रू 24 घंटे हवाओं में उड़ते रहते? क्या सालों साल वो उड़ते ही रहते? जी नहीं, कैबिन क्रू को हफ्ते में 2 बार डे ऑफ जरूर मिलते हैं और साल में 1 बार वेकेशन भी मिलता है। फिफ्थ, इज दिस जॉब ओनली फॉर गर्ल्स? अगर आपने कभी प्लेन से ट्रैवल किया हो तो आपने देखा होगा मेल कैबिन क्रू भी होते हैं। तो ये जॉब सिर्फ गर्ल्स के लिए नहीं है, गर्ल्स और बॉयज दोनों के लिए है। सिक्स्थ मिसकंसेप्शन इज कैबिन क्रू इंटरव्यू इज वेरी वेरी इजी। मेकअप करके जाओ, इंग्लिश में बकबक करके आओ, हो गई क्लियर। तो जो लोग ऐसे सोचते हैं, डजेंट मैटर आप किसी भी प्रोफेशन से, आप इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, एक्टर हो या लॉयर हो, लाइफ में एक बार कैबिन क्रू की इंटरव्यू जरूर देना और 1 गो में क्लियर करके बताना। यू विल गेट अ प्राइज फ्रॉम मी ऑन योर डिमांड। आपका जो भी डिमांड होगा प्राइस का, यू विल गेट अ प्राइज फ्रॉम मी। बस 1 गो में क्लियर करके बताना। सो गाइज, आई हैव टॉक्ड अबाउट ऑलमोस्ट एवरीथिंग। आई होप you have liked it. If you have any doubt, DM me on Instagram. My Instagram ID is in the description box. That's all. जिन लोगों ने चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं किया है वो जरूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, और जो इस चैनल पे न्यू है वो भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। बाय बाय। टेक केयर ऑफ यू एंड योर फैमिली। लव यू ऑल।